أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين. ما قبل کی آیتوں کا تکملہ ہے. کل کی گزری ہوئی آیتوں میں بنی اسرائیل کے پیغمبر جو رسول اور نبی ہیں, صاحب کتاب صاحب شریعت ہیں, آپ کی شریعت کو اور آپ پر بھیجی گئی کتاب کو اللہ تعالیٰ باقی رکھنے کے عنوان سے بیسیوں انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو آپ کے پاس, آپ کی قوم کے پاس بھیجتے رہے وغیرہ, جس کی تفصیل کیفیت اس کتاب کے عطا کیے جانے کی یعنی تورات کی کل کی آیتوں میں تفصیل گزری تھی. بہرحال وہ کتاب جس کو تورات کہتے ہیں, توریت, پیغمبر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے اللہ تعالیٰ کا جو وعدہ تھا, ہدایت نامہ, زندگی کے تمام مسائل کے حل کو ذکر کرنا, پیش کرنا کا وعدہ کیا تھا بتانے کا, اللہ تعالیٰ نے کتاب عطا فرما دیا. اس کتاب میں کے بارے میں آج کی اس آیت میں ہے. ہم نے اللہ تعالیٰ نے یعنی اللہ کا کلام, اللہ کے احکام ہم نے لکھ دیا تھا, یعنی ساری چیزیں لکھی ہوئی تھیں. آخر کتاب جو قرآن شریف ہے, اس سے ہٹ کر جتنی کتابیں سابقہ پیغمبروں کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو بھیجے ہیں, وہ دینے کا طریقہ ایک ہی تھا, مکمل ساری کی ساری کتاب جس شکل میں بھی عطا کرنا تھا عطا فرما دیتے تھے اللہ تعالیٰ. اب اس کتاب سے پڑھ لینا, سمجھے جانے والی چیز پیغمبروں کو وحی کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ سمجھا دیتے تھے, بتا دیتے تھے, بشمول پیغمبر بھی اس کتاب میں تلاش کر لینا, امت بھی اس کتاب میں پیغمبروں کے ذریعے سے سن لینا, وقتاً فوقتاً اس میں دیکھ لینا, ایک ہی طریقہ تھا. اس لیے ہم نے اس کتاب کو دے دیا تختیوں کی شکل میں, بڑے بڑے تختیاں تھیں یعنی سلیٹ کی شکل میں, جو انگریزی میں لفظ ہے سلیٹ, اس کو یہی کہیں گے لوہن, تختے کو بھی لوہن. تھوڑی سی بات بتا دی گئی, لمبان میں وہ تختی پورے 10 گز کی تھی وغیرہ. تو ان تختیوں کے اندر ہم نے لکھ دیا تھا, لکھ دیا ہے. سابق آیت میں ذکر تھا, اے موسیٰ لے لو, یہ کتاب ہم دے رہے ہیں, اس کے اندر ہم نے لکھ دیا ہے, کوئی چیز چھوٹی بھی نہیں ہے. من کلی شے, ہر چیز کو جو انسان کی ہدایت کے لیے ضروری ہے, جو انسان کو انسانیت پر باقی رکھنے کے لیے ہے, ایمان اور ایمانی عقیدے کا طریقہ کیا ہے, کس لیے اللہ تعالیٰ نے کائنات کو پیدا کیا اور ساری کائنات کو انسان کے حوالے کیوں کیا, پھر انسان کو اس دنیا میں کس طرح جھک کر رہنا ہے, یعنی ہر قسم کے حلال کو حرام کو,
अच्छी क्या चीज़ें, बुरी क्या चीज़ें, और नसीहतें जिस किस्म की भी हो सकती हैं जो अल्लाह ताला को पसंद हैं, महबूब हैं, वो मौइज़तन हर किस्म के वाज़ वाली चीज़, नसीहत वाली चीज़, वो तफसीलन लिकुल्ली शय, इसके अलावा भी सारी कायनात की हकीकत क्या क्या है, हर हर चीज़ की तफसील उसमें कलम बंद है। फ़ुज़ा, ऐ मूसा आप उसको ले लो, ये खुव्वतिन पूरी मजबूती के साथ, यानी आज़म पूरे पक्के इरादे के साथ, हिम्मत के साथ, पूरे अदब व एहतराम के साथ लेकर, इस इरादे के साथ लेना कि अल्लाह ताला का हुक्म सर आँखों पर अमल करने के इरादे से, उसके तकाज़ों की तामील व तकमील के इरादे के साथ ले लो। जितने पैगंबर हैं अल्लाह के अहकाम के, सबसे पहले मुकल्लफ यानि पाबंद पहले दर्जे में रसूल होते हैं, फिर रसूल के वास्ते से ज़रिए से उन पर ईमान लाने वाले होते हैं, सारे इंसान होते हैं। तो लिहाजा ऐ मूसा इसकी हर हर चीज़ के ऊपर अमल करना, ये सिर्फ तुम्हारे हद तक नहीं है, वामुर कौम का, इसी तरह अपने कौम को भी हुक्म दे दीजिए, पूरी मजबूती के साथ, पुख्ता इरादे के साथ इसकी हर चीज़ के ऊपर अमल करना, और वही हुक्म है इसके ऊपर, अल्लाह की हर किताब के लिए यही हुक्म है, इस कलाम पाक के ज़रिए से भी इस उम्मत के लिए यही हुक्म, या खुजूब या हसनी, पूरे अच्छे तरीक़े के साथ अदब व एहतराम के साथ अमल करने के इरादे से कौम भी इसको इख्तियार कर ले। दुनिया के जुल्म व ज़्यादती वाले अफराद से तुमको बचा दिया, बनी इसराइल को जिक्र था, अब अल्लाह ताला की इत्तेबा फरमाबरदारी में बताए तौर तरीक़े के साथ अपनी ज़िंदगी में ढल जाओ। अगर ऐसा नहीं करोगे, खिलाफ होगा, इसमें खिलाफ होगा, बस यही चीज़ इस कलाम पाक के साथ भी है, इसके अहकाम की परवाह नहीं करोगे, सुनकर नज़रअंदाज कर दोगे, या मुझे अमल करने की क्या ज़रूरत है ऐसा समझोगे, तो सऊरी कुमदार फासिकीन, ऐसे फासिखों का ठिकाना क्या है मैं बहुत जल्द बता दूंगा। अरबी में वर्ब को सीन लगा दे तो बहुत जल्द का माना है, जैसे यकूल से सयकूलू, उरी से सऊरी, ज़्यादा देर भी नहीं होगी, इस दुनिया के अंदर भी हो जाएगा तुम्हारी हीन हयात में जो जल्दी हो रहा, फिर आखिरत के मुकाबले में इंसान की ज़िंदगी इस दुनिया में बहुत मुख्तसर है, मौत के फौरी बाद भी शुरू हो जाएंगे चीज़ें, उसके अंजाम, दार ठिकाना, दार घर, दार ठिकाना, दार अंजाम, फासिख, इनकार करने वाले को फासिख कहते हैं, अमल न करने वाले को फासिख कहते हैं। तख्तियों की तादाद के बारे में तफसीलात मुख्तलिफ मिलते हैं, सही तर तफसील हम मुसलमानों के पास 10 की नहीं, जुमला सिर्फ 7 तख्तियों का जिक्र है। अब ये कमाल है, जो सोचे तो समझ में नहीं आने वाली बात है, अल्लाह की हिकमत और मर्जी है, 7 तख्तियों में सब कुछ था, पूरे अदब व एहतमाम के साथ पैगंबर मूसा अलैहिस्सलाम उठाकर लेकर आए, देने वाले ने उठाने की ताकत भी दिया था, लाने की सलाहियत भी अता फरमाई थी। अब
اب ان دو آیتوں کے بعد اس کی تفسیر بھی آئے گی. اس بارے میں قریب قریب آدھے پارے سے زائد حصہ بنی اسرائیل سے متعلق ہی چل رہی ہے بات. اور مزید تفصیلات ہیں جو اگلے پارے میں آئیں گی, اگلے پاروں میں آئیں گی. اللہ تعالیٰ نے ادھر قوم کا کیا ہوا سنا دیا تھا پیغمبر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام. قوم بھٹکی بھی تھی, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے آنے سے پہلے سدھر بھی گئی تھی, دو باتیں بھی تھیں, لیکن بھٹکے تھے کیسا اس کی تفصیل آئی. تو اس وقت یہ تختیاں اس کیفیت کو دیکھ کر انتہائی غضبناک ہو گئے. پیغمبر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا غصہ تو مشہور اور معروف ہے, تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام. جو کسی وقت وہ تفصیل بھی آئے گی. موت کے وقت بھی ملک الموت کے آنے پر جس کی روح نکالی جاتی ہے ہر ایک کو ملک الموت نظر بھی آتے ہیں, سارا منظر اس کو دکھائی بھی دیتا ہے. یہ نئی بات نہیں, لیکن کلام اور گفتگو کرتے ہیں انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام سے جس کی بھی روح قبض ہوتی ہے. اب وہ کیفیت دیکھنے کی دکھنے کی اللہ تعالیٰ عطا کر دیتی ہے, وہ سب کچھ دیکھتا ہے. وہ سوالات جوابات بھی چلتے رہتے ہیں, ابلیس کے ساتھ بھی سامنا کرنا پڑتا ہے, لیکن سب کچھ سامنے رہنے کے باوجود یہ لوگ بے خبر رہتے ہیں. وہ طرز الگ ہے. ملک الموت ہاتھ جب آگے بڑھائے روح کے قبض کرنے کے لیے پیغمبر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نہ صرف ہاتھ اٹھائے, ان کا پوری قوت کے ساتھ غضبناک ہو کر ایک ملک کا رسید کیے, انسانی شکل میں شکل اختیار کر کے آئے تھے ویسا ہی آتے ہیں. جو چہرے کے پر مکہ ٹکایا تو ایک آنکھ پھوٹ کر خون بھی بہا, آنکھ کا دیدہ پھوٹ گیا. احادیث میں تفصیل ہے. روح نکالنا چھوڑ, رب العزت کی بارگاہ میں پہنچ. آج تک جو نہیں ہوا ہے رب تیرے بندے کے ساتھ, تیرے فلاں بندے کے ساتھ مجھے یہ سامنا ہوا. حدیث میں تفصیل آتی ہے کہ پھر اللہ تعالیٰ پھر ان کی آنکھ لوٹائے, طریقہ بتائے, پھر جاؤ. وہ بڑی تفصیل ہے. نبی کے بننے سے پہلے بھی پارے 20 کے اندر تفصیل آئے گی, فوقضا موسیٰ فقضا علیہ. غصہ تیزی شدت آپ میں تھی, لیکن حکم اتباع کے مطابق سب کچھ اختیار کرتے تھے. اس کی تفصیلات کبھی پیش کی جائیں گی. تو آپ غصے سے تختیاں فوراً جلدی سے جو رکھے, اللہ کا تو ارشاد ہے الخل الواح, الخا اوپر سے نیچے چھوڑ دینا, ہاتھ سے ایک دم نیچے چھوڑ دی. ہمارا ہاتھ زمین سے قریب ہے, آپ 10 گز کے, آپ 10 گز کے 5 گز سے اوپر سے نیچے گر رہے ہیں. 6 تختیاں ٹکڑے ہو گئے, ایک تختی صحیح سالم رہی. اب یہاں غور کرنے کی بات ہے, فرشتوں کا نظام ساتھ ہے, مقدس چیز ہے. ذرا ٹکڑے ہونا تھا, پورے 7 تختیاں قوم بھی دیکھ رہی ہے. پھر کیفیت ہلچل روحانی جو ہوتی ہے, 6 تختیاں فوراً آسمان میں اڑ جاتی ہیں, نکل جاتی ہیں, نہیں ملے اور نہ دوبارہ دیے گئے. اس کی مزید وضاحت ہو سکتی ہے آگے, لیکن یہاں اس لیے کہنا ہے کہ من کلی شے, کوئی چیز چھٹی بھی نہیں تھی, رہ گئی 7th one, صرف 7th
उसके अंदर सिर्फ आकाम हलाल के हराम के दिन पर चलने के तरीके, इसके सिवा हर चीज़ क्या क्या थी। वो उस शक्ल में हटाए। ये कलाम पाक भी जितना है करीब करीब इसके और बराबर, तभी नाजिल था, तभी नाजिल हुआ था। दुआए खुनूत जो हम जिसको मित्र में पढ़ते हैं, दो छोटे छोटे सूरे, कुरानी सूरे हैं वो, कुरान के अंदर जो तिलावत के अंदर बाकी रखे नहीं गए, हुक्म बाकी है। उसको अलग से बयान करने की जरूरत भी नहीं, कुरान के दो सूरे हैं वो। सूरे तलाक सिर्फ 18 आयतों पर है, दो सफात पर मुश्तमिल है। सूरे बकरा की उतना तवील सूरा था। सबसे पहले वजाहत कर दी गई, मा ननसख मिन आयतिन औ नुनसिहा नाति बिखैर मिन्हा औ मिस्लिहा। अब जब जरूरत इंसान को, अब इसकी जरूरत नहीं, न सिर्फ नबी के सीने से निकाले अल्लाह ताला, सहाबा के सीने से भी आनन फानन फौरन। तरीका ये था, बहरहाल जो मकसद था, अगर इसके खिलाफ करोगे तो बिलवास्ता इसके ज़रिए से, इस कलाम पाक के ज़रिए से, ऐ उम्मत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर इसके खिलाफ करोगे या पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने के बाद सारे इंसान हर कौम से जुड़े हुए, अगर इसको नहीं मानोगे क्या होने वाला है देखो, होगा। सअसरिफ अन आयाती अल्लज़ीना यतकब्बरून फिल अर्ज़ बिगैर अल-हक़ ना हक़, जो ज़मीन के अंदर तकब्बुर करते हैं अल्लाह के दिए हुए ज़मीन में, यानी गुरूर करते हैं, इस पर अमल करना अपने लिए ज़रूरी नहीं समझते, अमल करना पड़ेगा लिहाजा हम सुनना भी पसंद नहीं करते। हाँ, ये कौन करते बैठो, या इसको हकीर समझते हैं, या अमल करना ज़रूरी नहीं समझते, ऐसे लोगों से सअसरिफ अन आयाती, आयाती या अहकाम कलाम पाक के, तौरात में भी यह था, इस अल्लाह ताला के जो कलाम पाक के जो सारी चीज़ें हैं, सअसरिफ मैं उनकी तवज्जो फेर देता हूँ, यानी कबूलियत और हक की तरफ मायल होने की हिदायत और तौफीक से महरूम हो जाते हैं। जो महरूम होने के अलावा क्या ज़रूरी है देखेंगे इस किस्म के उन्वान से, लेकिन जो हिम्मत इरादे के साथ जुड़ते हैं एक एक आयत से, उसकी वजह दूसरी जगह और आएंगी। वहीजा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमान, जब जब एक एक आयत से गुजरते हैं, माना और मतलब के समझते गुजरते हैं, उनके ईमान में ताजगी पैदा होती है, अपना लगाव ताल्लुक अपने रब से और आगे बढ़ता है, अपनी गलतियाँ और खामियों की तरफ तवज्जो होकर अफसोस और पशेमानी करने लगते हैं। कुरान की जब जब एक आयत पढ़ी जाती है, यानी सुनी जाती है, समझी जाती है, बात समझ में आती है, कुछ एक इत्मीनान और ईमान में इजाफा होने लगता है, ईमानी जोश और जज्बा बढ़ने लगता है, ये मोमिन की अलामत है। और जो तवज्जो नहीं देता, सब कुछ है मालूम है, अल्लाह की किताब है, इसका उन्वान हो रहा है, इसका बयान हो रहा है, इसकी वजाहतें हो रही हैं, इसके तरीक़े इख्तियार करने वाले हैं, इस तरीक़े पर चलने वालों को भी दुनियादार दूसरे और तीसरे और चौथे दर्जे के इसमें दुनियावी मकाम में उसको उतार देते हैं, मखसूस मकाम पर, चलो मर गए जरा आ जाइए, जरा फातिहा पढ़ के चले जाइए। हम मुसलमान हैं कते, लेकिन मुर्दे को खबर में उतारने को डर लगता है, नहीं मालूम आप आइए, क्या रस्मी कार्रवाई आप कीजिए, हम सीखना नहीं चाहते।
मुर्दे के उन्वान से कुछ पका लें, जरा आके दशक के चले जाएंगे। इन दो अनुमानों पे उसको वो एहसास कहां से हुआ, वो एहसास कहां से हुआ वगैरह वगैरह। वही रौकुल्ला आयतिन, ऐसी सिफत और उसी फिक्र रखने वाले इंसान कदीम में भी रहे आज भी हैं। इनको आप कितने तकरीरा करते करो, कितने जलसे रखते करो, बेशुमार एक्टिविटीज जो जो कर सकते हैं करो, हो भी रहे आज भी। हर एक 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 अंदाज से, कोई शोला बयानी के साथ, कोई तकरीर के साथ, कोई तहरीर के साथ, कोई फुलां के साथ, कोई फुलां के साथ। अजी इनको यानी आसमान फाड़ कर हर हर किस्म की निशानी भी ऐसे लोगों के सामने ला कर पेश कर दे। देख अल्लाह के बंदे, बंदगी के लिए ज़रूरी है ला यूमिनू बिया, ये मानने वाले नहीं। इसलिए किताब के साथ समझने के लिए पूरे हिम्मत इरादे पहले जिक्र कर दिया, पूरे अजीमत पुख्तगी के साथ इस किताब जुड़ जाओ, समझने का इरादा कर लो, तो खुदत दिल के खुफलों को खोलेगा, समझ वाली कैफियत बढ़ेगी, समझाएगा, अपने रब के करीब भी हो जाओगे, रास्ता आसान करेगा। ये ऐसे नाफरमानों का जो मिजाज होता है, हर हर नशानी पेश कर दो। यहाँ तो बड़े बड़े नशाने पेश करे थे, कलाम खुदाबंदी उस कौम के एक फर्द को जिसके चर्चे और मुशाहदे भी कर लिए, कौमी नुमाइंदे भी भेज लिए जिसकी तफसील भी आएगी अगली आयतों में। अल्लाह से कलाम और आए पैगंबर मूसा अलैहिस्सलाम सुन रहे हैं, तो सब कुछ महसूस भी किया, समंदर को फाड़ कर एक को डुबा रहे हैं, आपको निकाल रहे हैं, बड़े बड़े मौजज़ात भी बता दिए, आसमान से पूरे मुकम्मल 40 साल तक खाने के पीने के इंतजाम फरमाए, धूप की गर्मी से बचाए, कूलर एसी पैदा करने की ज़रूरत पड़ी भी नहीं, शबो रोज़ मेहनत मशक्क़त उठाने की ज़रूरत भी नहीं, ऐसी ज़िंदगी भी दी है, सिर्फ अल्लाह अल्लाह कहते रहो, अल्लाह के तरीक़े पर चलो, तो भी नाफरमानी करें। और ये मिजाज के लोगों की दूसरी आदत, वहीं रहो सबीला रुश्दी, हिदायत और नसीहत की जब कोई तरीक़ा रास्ता उनके सामने बताया जाए या सामने आ जाए, लायत तफ़ीज़ सबीला उसको अपनाते शे, हाँ होते रहते चलो। हाँ इसके बरखिलाफ जलालत बगावत गुमराही का कोई भी तरीक़ा, अरे सूद लेने में ऐसा बढ़ जाता है, यहाँ गलत बयानी करने में ऐसा हो जाता है, यहाँ ज़रा सा पानी भी भिगा कर फिर नाप में डाल दिए तो फिर इतना पैदा होता है या नुकसान, इस किस्म कोई भी गुमराही का तरीक़ा जब उनको मिल जाता है, ये तख़ीज़ो सबीला आगे बढ़ कर तेज़ी के साथ उसको अडाप्ट कर लेते हैं, इख्तियार कर लेते हैं, सब करें मैं भी करूँ, मेरा क्या कसूर है। ये सब पैमाने हैं, इस पैमाने पर इंसान इनफरादी तौर पर अपने ईमान का जायज़ा लेना है। मैं इस्लाम और ईमान में ज़ाहरी तौर पर सारे मुसलमानों के लिए जो ज़ाहरी अलामतें हर एक को हुस्न ज़न रखने का हुक्म है, इन्हें मुसलमान बहसियत इस्लाम उसके ऊपर अहकाम जारी करेंगे, खोज में उसकी तहकीक करने से मना कर दिया गया, लेकिन इनफरादी तौर पर हर एक को ये है, ईमान कहते किस को ही, ईमानी पैमाने में मैं किस कसम का हूँ। इन लोगों का जब गलत रास्ता जब दिखता है तो फौरन तेज़ी के साथ आगे बढ़कर इख्तियार करते हैं, इफ्तियाल इत्तेखाज अपनी तरफ से हिम्मत इरादा कर कर किसी चीज़ को आगे बढ़ने की, लफ्ज़ है हमजा खैजाल अखस अखस, एक अखस का लफ्ज़ अरबी के अंदर उसके बाद 12 शक्लें इख्तियार करता है, 12 किस्म के माना इख्तियार करने के लिए, जैसे काफ्ते भी है, फिर उसके बाद 12 शक्लों में चेंजिंग आती है, कोई भी लफ्ज़ कोई भी वर्ड है मिमदाल हम, फिर 12 किस्म की हम जाकर अहमद बन जाता, माना बदलते हैं,
तहम्मद बन जाता माना बन जाते, हम मदा बन जाता माने बदल जाते, इस्तहमदा बदलता माना बदल, असल मीनिंग को बाकी रखते हैं, माना में जो ज्यादती बढ़ती है वो तरीका है। सिर्फ 12 चीज़ें हैं ये अखद वाली चीज़, इत्तेखाद अपनी जद्दोजहद कर बड़ी पूरी आगे बढ़ बढ़कर दौड़ दौड़ कर एक दूसरे को ढकेल कर आगे बढ़कर इख्तियार कर लेते हैं, ये लगाव की कैफियत देखो इनकी, ऐसा क्यों होता है? गालिक बिनाओ, ये सिर्फ और सिर्फ इसलिए कज़्ज़बू भी आ जाते हैं, हमारे सारे अहकाम को यकीन नहीं रखा, इनकार कर दिया यानी यकीन नहीं रखा, उधर ही यकीन है नफ्स के तरफ, शैतानियत के तरफ, दुनियादारी की तरफ, हवस परस्ती की तरफ, कानू आना गाफिलीन, इन सारे अहकाम से यहाँ पर चीज़ मुराद है तौरात, अब बिलवास्ता हम मुसलमानों के लिए कुरान, नाफरमानी करने वाले के कुरान, इन आयात से यानी इन बयान किए हुए तरीक़ों से ये गाफिल हैं, यानी गौर नहीं करते, उस पर तवज्जो देना नहीं चाहते, उसकी वजह से सब कुछ होता है। अब उसके बाद एक आम कैदे वाली बात, उनसे जुड़ करने ये सब सुनाकर इस उम्मत को तंबीह करना है, देखो वल्लदीना कज़्ज़बू, जो कोई भी यहाँ जमा का सिखाए, जो लोग भी अमल नहीं करने को कहते हैं झुटलाना, जबान से भी झुटलाना, प्रैक्टिकल लाइफ से, कज़्ज़बू भी आए आते ना, हमारे बयान करदा सारे तरीक़ों को यकीन नहीं करते, झुटला देते हैं, और ये करता कौन है, उसको आखिरत की फिक्र ना हो, परवाह ना हो, वलिखा इला आखिरती, और आखिरत में मुलाकात, लिखाउन मुलाकात, उन दोनों अरबी लफ्ज़ हैं, दोनों के माना एक चल, खिलाफुल मुखालफत, खितालुल मुखातलत, ये अरबी का तरीक़ा है, आखिरत में मुलाकात यानी अल्लाह ताला का सामना हिसाब व किताब के लिए होना है, इसके ऊपर यकीन नहीं रखते, तो ऐसे लोग जैसे ज़िंदगी चला रहे हैं, मगर उनकी ज़िंदगी में ढूंढो तलाश करो, कभी अच्छी बातें भी की हैं, अगरचे कि अच्छायाँ कम हो, कभी अच्छे काम भी किए हैं, कभी किसी को मेहरबानी में, भले 10 मरतबा फ़कीर को इनकार किया होगा, एक मरतबा तो 1 रुपया तो निकाल के तो दिया है, कभी किसी के साथ मेहरबानी भी की है, कभी चलते चलते तकलीफ देने वाली चीज़ें पर पत्थर भी हटाया, ये नेक काम है ना, लेकिन ईमान है ये आखिरत में अल्लाह के पास मुझे पाना है, ये अकीदा नहीं रखा, मर किया है, तो ऐसे काम भी जो थोड़े बहुत इनके नेक हैं, हबीतत आमाल हूँ, अल्लाह ताला उसको ज़ाया कर देते हैं, क्योंकि बुनियाद सवाब पाने की नहीं है, आखिरत में अल्लाह के रूबरू हाजिर होकर उसका अजर हासिल करने की नहीं है। बनी इसराइल को हटकर एक एक चीज़ नसीहत इस कौम को करके फिर आगे बढ़ते हैं, तफसीर और आगे बढ़ने वाली है, अब सवालिया अंदाज में ऑब्जेक्टिव टाइप पर, अरे सुनने वाला तुम खुद बताओ, हल युजौना इल्ला मा कानू यामलून, क्या जजा देना दिया जा सकती है, जजा बदला सिवाय इसके जो कुछ वो काम करते हैं? अरबी का कायदा है हल के बाद इल्ला है, तो ये हल ला के माना में हो जाता, हल ला के माना में हो जाता, यानी इन्हें बदला नहीं मिलेगा, जब मिलेगा तो सिर्फ वही मिलेगा जो वो करते थे, यानी जैसा करते थे वैसा भरेंगे, आखिरत की फिक्र नहीं रखते थे, दुनिया की, दुनिया में मिला मुलकास हो गया, आखिरत में इनके लिए कोई अजर सवाब नहीं होगा, ज़ाया हो जाएगा। अल्लाह की मुकद्दस किताब दी इस कौम को, किताब लेकर आए, किताब की तलाश में भी थे और सारी मुसीबतों से इनको निकाला, ये कैफियतें कमोबेश हर ज़माने में हर इंसान को मुख्तलिफ तरीक़े से ये आते जाते हैं, लेकिन इंसान को जब अल्लाह ताला नजात दिलाते हैं उधर ख्याल नहीं करता, फिर वही चीज़ की तरफ चल पड़ता,
اب اگلی آیت میں تفصیل ہے, کتاب لے کر پیغمبر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آ جاتے ہیں, ادھر قوم کا جو انجام ہوا, کیا کیا ہوا, کیا کیا تبدیلی ہوئی, اگلی آیت میں سبحان اللہ.